وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة قال حرايت أخي وابن أم رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعزن لنكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لباء قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت والسلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعزن لنكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وأمضى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمت لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربكم وسلم لمن سلمكم وغضب لمن عاداكم ومحب لمن أحبكم إنكم من نبال منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزقك لي وعليهم وزبنهم الرجس وطهرهم تطهيرا خلقت السماء مبنية والأرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال من جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هما للبيت والنبوة وما أدنى رسالتهم فاطمة وأبوها وبعلوها وبنوها فقال جبريل يا رب أتعزن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معكم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فبطل من جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله على الهلال يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني خلقت السماء مبنية والأرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي رسول الله فقال رسول الله عليك السلام
يا غمين وغلا قدام قد أزنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء. فقال بإن الله قد عفى عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال يونس عليه السلام يا أبي رسول الله يخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا غدا في محفل من بقى في الله خلي الأرض وفي جم من شيتنا ومحبين إلا مدلت عليهم رحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم لن يتفرقوا. فقال لنا لي السلام إذا والله فوزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال برسول الله صلى الله عليه وآله يا ولي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا غدا في محفل من مخافل لا خلي الأرض وفي جم من شيتنا ومحبينا وفيهم ما حموم من الله وفرج الله هما ولا مغموم من الله وكشف الله غما ولا طالب حاجة الا وقضى الله حاجته. فقال لنا عليه السلام اذا والله فوزنا وسعدنا وكذلك شيتنا فاز وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ایک سورہ فاتحہ کی گزارش ہے سیدہ پروین فاطمہ رضوی بنت سید وزیر حسین رضوی اور اپنے تمام مرحومین اور شہدا کو شامل کرتے ہوئے الفاتحہ. پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے دیگر بابا دی بلند صلوات ماں
की मारी आई, देखो किस शान से, देखो किस शान से, अम्मा है तुम्हारी आई, न तो हौदज है ना महमिल ना अमारी, बेटा सर खुले सर खुले बलवे में, अम्मा है तुम्हारी बेटा रन में जा। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात के पानी जो पिला देते हैं मेरे कौसर ने मुझे कहती है दुनिया में ये आबाद रहे शेख कपूर सा मुझे सब शेख कपूर सा मुझे सब पिसर होता है शे करते हैं शुक्र सब्र अय्यूब को शादी सब्र अय्यूब को शबीर को करता है लई खंजर से बोसे जो कोई किसने कमर को तोड़ा शाबाशिला शेखो देखा शाबाश गिला शेखो देखा सज्जाद अगर जो से हो जाती है बर अशिया पाओ की जी अशिया पाओ की कहती
नहीं थी रोके सकीना के, हमें कैद किया लोग जिंदा से थे सरवर ने कहा, कहो बेटा तुम्हें मलून दवा देते हैं। अर्ज आबिद ने ये की मानता हूँ, जब पानी मुझको दिखला के दिखला के से तम दे, दे है नाम पर शाके पानी जो पिला। एक सौर फाते की दरख्वास्त से बराई साल सवाब सैदा परवीन फातिमा रिजवी बिनते सैयद वजीर हुसैन रिजवी और जुमला मरूम मोमिन मोमिनात के लिए अल फातिमा। برائے جمیع شہداء کربلا الفاتحہ۔ بیٹے پکارتے ہیں کہ لِلّٰہ باہرا اماں نہ اتنا رو وہ غلاموں پہ رحم کھاؤ نانا کہاں گئے ہیں بلا لائے ہم بتاؤ ہم کپڑے پھاڑتے نہیں تو گلے لگا کپڑے پھاڑتے نہیں تو گلے لگا نانا کے بعد آئے قدر ہم سب ایک طرف حضور کے بے سب ایک طرف حضور کے بے پیار کم ہوئے آخر وفور گریا سے عاجز ہوئے عرب حیدر کے پاس رونے کی فریاد لائے سب کی عرض فاطمہ سے کہو اے ولی رب یا سیدہ تمہاری رعیت ہے جا بلا یا سیدہ تمہاری رعیت ہے جا بلا آنے کا کوئی وقت نہ سونے کا وقت ہے جو وقت ہے وہ آپ کے رو جو وقت ہے وہ آپ کے رو جو وقت ہے وہ آپ کے رو نے کا وقت ہے باہر سے مرتضیٰ گئے گھر میں جھکائے سر موڑھا پہ رو رہی تھی اکیلی وہ خوشیر دینے لگے پیام عرب شاہ بحر و بر گھبرا کے بولی ہائے کروں کیا میں بے بے گھبرا کے بولی ہائے کروں کیا میں بے خوابوں میں مات ہو گئے تو مر جاؤ یا خوابوں میں مات ہو گئے
लेके किधर, बाबा का शोक लेके किधर, मदीना को दो प्याम, लोगो खफा न हो मेरी, रुखसत है सुबह शाम दो चार दिन तुम्हारे मोहल्ले में है मुखाम। रोने की धूम हो चुकी अब काम है तमाम, रोने की धूम हो चुकी अब काम है तमाम, घबराती हूँ वतन में सफर के महीने से, बाबा से दारे काम मुझे, बाबा से दारे काम मुझे, क्या मदीने से एक दिन निगाह करते हैं, क्या शाहला फता मतबख गर्म आरी दे, जो है गुंदा हुआ नहला रही है बच्चों को, मलमल के दस्तों पाँव फैला दिए कुर्ते भी धोकर जुदा जुदा, फैला दिए कुर्ते भी धोकर जुदा जुदा, पूछा के इतने कामों का जो शगल आज है, इस वक्त कुछ बहाल तुम्हारा, इस वक्त कुछ बहाल तुम्हारा, मिजाज है बोली के आज रात को हो जाऊंगी बहाल, कल मेरे कारोबार में तुम होंगे खुद निढाल, खिदमत का मेरे बच्चों की होगा किसे ख्याल, नहला दुला दिया के परेशान था इनका, नहला दुला दिया के परेशान था इनका, कुर्ते भी धोए खुद भी कल तक दे चली, सेहरा ना देखा एक देखा एक मान ले चली, फिर तो हरे मोहल्ले में महशर बपा हुआ, अपने पराए दौड़े के है ये क्या हुआ, फिजा पुकारी सैयदा का वाकया हुआ, हुजरा बतूल पाक मातम सरा हुआ, हुजरा बतूल पाक मातम सरा हुआ, साथी खलक से देने वालों की पट गई, मोर के मुंह पा मुर्दे के जै, मोर के मुंह पा मुर्दे के जै, कश्मीरी नादार मजान, ए मेरी बेदवा मेरी बीमार मजान, काबे की आबरू मेरी सरदार मजान, मेरी साबिरा मेरी नाचार मजान, नाना मुवी तो थे जनादे के आसपास, झुककर बलाए बेटियों ने ली बहाले यास, अब क्या कहूँ के शिद्दते गम से है दिल उदास, नजदीक है वो वक्त के शियाओं में हवा, नजदीक है वो वक्त के शियाओं में हवा,
बारी खुदा के अर्श के हिलने की आई है। नौबत हसन हुसैन के में, नौबत हसन हुसैन के में हिलने की आई है। नन्हे से सर खुले हैं, नहीं सर पर टोपियां, कहते हैं कुछ तो मुंह से निकलता है। हाय माँ लिखा है जब जनाजे पार पहुंचे वो नीम जान, हसरत से देखा मुर्दे का मुंह और ये की फुगा, हसरत से देखा मुर्दे का मुंह और ये की फुगा। अम्मा गुलाम आए जाती हो तुम नबी के ज़िया, जाती हो तुम नबी के ज़िया के वास्ते। कहीं पे सॉरी कहीं पे फंसे हैं बिस्तर से थर थरा के उठी थाम कर सा फाते है आखरी पढ़ा। हमसायों के घर गई रुखसत को और कहा, लो साहेब बैल करो अब पूछ ले मेरा, लो साहेब बैल करो अब पूछ ले मेरा। ईजा थी तुम सबों को मेरे शोर शैन से, कल फाते माना होएगी तुम सोना चैन, कल फाते माना होएगी तुम सोना चैन। रो कर कभी हसन को गले से लगा लिया, आगोश में हुसैन को गाहे बिठा लिया, रुखसत किया किसी को बुला लिया। पढ़ने के बाद से कभी खुरा उठा लिया, पढ़ने के बाद से कभी खुरा उठा लिया। कहती थी गाह बच्चों से मुंह अपना मोड़ के, कल सोने घर में सोना है बस्ती को छोड़, कल सोने घर में सोना है बस्ती को छोड़ कर। सुन लो वसीयत मेरी इस वक्त या इमाम, फिजा से मेरे बाद अदालत से लेना काम, होशियार फातिमा की अमानत से सुबह शाम। दो बेटियां दो बेटे बस और खुदा का, दो बेटियां दो बेटे बस और खुदा का ना। मैंने बड़े दुखों से ये सब बच्चे पाले हैं, आपके हवाले तुम ये तुम्हारे हवाले, आपके हवाले तुम ये तुम्हारे हवाले हैं। है आरज़ू के कब्र में मुझको हसन लिटा, शब्बीर मेरे मुर्दे का मुख़िबला रूह फिरा, फिर खुद कहा नहीं नहीं बच्चा है डर न जाए। नागा खेलते हुए दोनों यतीमा, नागा खेलते हुए दोनों यतीमा, छाती लगा के बोली के लो हम तो मरते हैं, तुमसे सुलोक देखिए क्या लोग करते, तुमसे सुलोक देखिए क्या लोग करते हैं। ये कहती थी के
غش نے دیا موت کا بیان حجرے سے نکلے روتے ہوئے خربات تمام ترتیب ناش کے لیے باہر گئے امام زہرا نے یا مصلی پہ اپنا کیا زہرا نے یا مصلی پہ اپنا کیا مقام لکھا ہے جب نماز عشاء کی ادا ہوئی اور غل ہوا کہ بنت نبی کی اور غل ہوا کہ بنت نبی کی اور غل ہوا کہ بنت نبی کی قضا ہوئے سلوات کا سارا لیتے ہوئے مومنین تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لیں بابا سے بولے نعرہ سلوات جس مرحومہ کی آج عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس ہے ان کی بلندی درجات کے لیے ایک مرتبہ بابا سے بلند نعرہ سلوات سلام سے پہلے چار مصرے جو برائے علی نہیں ہوتی جو برائے علی نہیں ہوتی زندگی زندگی نہیں ہوتی اور داغ ماتم نہ ہو جو سینوں پر قبر میں روشنی نہیں ہوتی قبر میں سلام کے چلا چاہتے ہیں آج کی شب سے لحد کہتی ہوں سن لیجئے گایا علی کوئی دشمن دین کا اے نامیت پر فاطمہ کا
भले जाया वली खबर में रोगी मैं बचे मेरे जो रोएंगे वास्ते मेरे न उनको रोने दे रात को उठ उठ के गल रोए तो बहलाना जरूर है बहुत नाजुक तबीयत मेरा छो फातिमा जहरा के पहलुए शिकस्ता की कसम हिलमिये ना चीज भी है दिल शिकस ताया अली आज की शब से लहद है और सहराया अली बारदीगर नारे सलावत फातिमा जहरा जिसे दिल से दुआ देती है फातिमा जहरा जिसे दिल से दुआ देती है गुल बना देती है मुख्तार बना देती है और दिल में आए जो कोई शेख की मोहब्बत लेकर सोच सकता नहीं ये इतना सिला देती है फातिमा जहरा के बच्चों से मोहब्बत कर लो फातिमा जहरा के बच्चों से मोहब्बत कर लो देखना फिर ये मोहब्बत तुम्हें क्या देती है मकसद है कि मैं भी अब्बास सवाली हूँ दरे जहरा का मैं भी अब्बास सवाली हूँ दरे जहरा का देखना ये है कि खैरात में क्या देती है बाबा से बुलंद आ रहे हैं सलवा सल्लल्लाह मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लामा सैयद इमरान मेहंदी नकवी की सेहत सलामती के लिए बाबा से बुलंद सलवा अल्लाहु एक मरतबा सूरह अलहम्द और तीन मरतबा सूरह इखलास सैयदा परवीन फातिमा रिज़वी बिनत सैयद वज़ीर हुसैन रिज़वी और जुमला मरहूमीन मोमिनों मोमिनात के लिए तिलावत फरमाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दुल्लूब بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا اللهم صل على एक दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद अली أعوذ بالله السميع العليم
من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيد السلماء في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين ذهب الله عنكم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومدكر ولايتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون صلی اللہ محمد وآل محمد میرے اس طرف کے مومنین ہیں ذرا دور بیٹھے ہیں بکھرے ہوئے تو مجلس نہیں بن پا رہی تھوڑا سا آپ آگے آ جائیں اگر آپ کہیں تو میں اس کیمرے کو سائڈ میں کروا دیتا ہوں لیکن ذرا مجمع جو ہے وہ مل جل کے مجلسی ماحول بنا لے ایک بلند صلوات مجلسی انداز میں پڑھیں محمد وآل محمد مجلس سے ذرا ایصال ثواب ہے ایک مومنہ ایک مرحومہ کے ایصال ثواب کی مجلس ہے دعا گو ہوں پروردگار عالم مرحومہ کے درجات کو بلند فرمائے پسماندگان کو صبر جمیل عنایت فرمائے سرنامہ بیان میں سورة البقرہ کی ایک مشہور اور معروف آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا مسلسل آیات 151 سے دوسرا سورہ ہے قرآن مجید کا ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون جو کوئی اللہ کی راہ میں لڑتا ہوا مارا جائے گمان بھی مت کرنا کہ وہ مردہ ہے وہ زندہ ہے بل احیاء وہ زندہ ہے ولكن لا تشعرون اور تمہیں اس کی زندگی کا شعور نہیں وَلِنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنُقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وہ پروردگار تمہیں آزماتا ہے کبھی خوف سے کبھی بھوک سے کبھی تمہارے اموال میں نقصان سے کبھی تمہاری جان سے کبھی تمہاری اولاد سے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اور جو صبر کرنے والے ہیں الذین اذا اصابتهم مصیبت
जब उन पर कोई मुसीबत पड़ती है तो कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजऊन, वो कहते हैं हर शय अल्लाह ही की तरफ से है और उसे अल्लाह ही की तरफ पलट के वापस चले जाते हैं। उलाएका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाएका हुमुल मुहतदून, यही वो लोग हैं कि जिन पर उनके रब की तरफ से रहमत है, सलामती है, और यही वो लोग हैं कि जो हिदायत याफ्ता हैं। बहुत खूबसूरत आयात है कुरान मजीद की। और चूँकि मजलिस से ज़्यादा बरा इसाल सवाब है, शब जुमा भी है, और ताकीद भी है कि शब जुमा अपने मरहूमीन को याद किया करो, तो हम जिन मरहूमा के लिए मजलिस इसाल सवाब का ज़ाहिर है कि अहतमाम कर रहे हैं, उनको जहन में रखते हुए और अपने तमाम मरहूमीन को जहन में रखते हुए एक बुलंद सलावात सबके इसाल सवाब के लिए पढ़ा। ये भी हमारे ऊपर खुदावंद मुताल का करम है, उसकी मेहरबानी है कि उसने हमें एक ऐसी दरसगाह दे दी है कि जिसके तुफैल, जिसके सबब, जिसके सदक़े में हम अपने इल्म के मुताबिक कुरान मजीद को समझने की कोशिश कर लेते हैं। वरना कुरान मजीद का जो हतमी पहलू है वो तो लामतनाही है, वो तो आप तय कर ही नहीं सकते कि कुरान मजीद हतमी तौर पर किसी की समझ में आया हो। ये आपका इल्म है कि जो जितना बढ़ता जाएगा, ये अच्छा जुमला आपने मोहतरम सुनने वालों के हवाले कर रहा हूँ, ये आपका इल्म है जो जितना बढ़ता जाएगा गैब के हिजाबात उतने ही उठते चले जाएंगे। और इल्म और मारिफत गोया ये एक ही सिक्के के दो रुख बन जाते हैं। मेरे इस जुमले की कदर कीजिएगा, इल्म और मारिफत, मैंने ये नहीं कहा एक सिक्के के दो रुख हैं, मैंने कहा इल्म और मारिफत एक ही सिक्के के दो रुख बन जाते हैं अगर तालिब इल्म बाबे मदीनतुल इल्म से इल्म की खैरात हासिल कर रहा है, और अगर कोई इल्म हासिल करने वाला महज ये समझे कि बाबे मदीनतुल इल्म से दुश्मनी रख के किताबें पढ़कर साहिब इल्म हो सकता है तो वो अबू जहल तो हो सकता है, आलिम नहीं हो सकता। एक सलावात पढ़े जरा मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, बाबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये एक बड़ी लतीफ़ बहस है, मुदर्रिसीन मेरे सामने तशरीफ़ फरमाएं कि महज किताबें पढ़ने से मारिफत हासिल नहीं होते, अगर सिर्फ किताबें पढ़ लेने से मारिफत हासिल हो जाती तो अबू जहल ना होता। अबू जहल वो नहीं था जिसको किताबें पढ़ने नहीं आती थी, अबू जहल वो था कि जिसे अपने ज़माने के इमाम की मारिफत नहीं थी। भाई क्यों है वो अबू जहल? क्योंकि वो अपने ज़माने की हुज्जत का दुश्मन है, जो अल्लाह की हुज्जत का दुश्मन है वो हज़ारों किताबें पढ़ ले। मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ जो सूरह जुमा की तफसीर में आयतुल्लाह नासिर मकारम शिराजी ने अपनी तफसीर तफसीर नमूना में लिखी है और हदीस कयामत है। पैगंबर अकरम रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये इल्म और मारिफत की बात कर रहा हूँ, इल्म और मारिफत, और उसके बाद छह में से सुनाऊंगा। मेरे सामने सुखनवर लोग तशरीफ फरमाए, कहा कि बहुत सारे आलिम ऐसे हैं जिनको उनके जहल ने तबाह कर दिया। ये हदीस मैंने अपनी आंखों से पढ़ी, बहुत सारे आलिम ऐसे हैं जिनको उनके जहल ने तबाह कर दिया। इल्म तो उनके पास था मगर वो उसके सही इस्तेमाल से नावाकिफ थे। और फिर फरमाया कि जो इल्म, बहुत तवज्जो रखिएगा, जो इल्म तुम्हें खुदा से करीब ना करे, इस बात को समझिएगा, मैं बहुत मुख्तलिफ मिजाज की तकरीरें करने का आदी हूं और अब मुसलसल चूंकि तकरीर रिकॉर्ड हो रही हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई पैगाम मैं जरूर दे देता हूं, और इस हदीस के पहलू में एक पैगाम जरूर दूंगा। कहा वो इल्म जो तुम्हें खुदा से करीब ना करे, वो खुदा से दूर करने के अलावा किसी और शय का सबब नहीं बनता। यानी अगर तुमने इल्म हासिल किया और फिर भी तुम खुदा के करीब ना हुए तो उससे बेहतर है कि तुम जाहिल ही रह जाते। यादी से पैगंबर,
अच्छा इल्म एक बात जरा सा वाजे कर लीजिए, जरूरी नहीं है कि महज दीनी इल्म ही इल्म हो। हमारे यहां एक मुश्किल राइज हो गई है कि लफ्ज आलिम जैसे ही आप जबान से अदा करें तो फौरन लोगों के जहन में एक मजहबी जो हुलिया है वो उभरता है, एक शख्सियत आ जाती है। लेकिन मैं एक तालिब इल्माना सवाल ये करता हूँ कि अगर किसी आदमी ने बॉटनी में पीएचडी किया है या जोलॉजी में पीएचडी किया है या मैथमेटिक्स में पीएचडी किया है या किसी आदमी ने केमिस्ट्री के फार्मूलों को समझा है तो क्या वो आलिम नहीं है? क्या बात है? मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँ कि ये तमाम शोबे जितने भी इल्म के शोबे हैं, जेनेटिक्स एक शोबा है मसलन, आप जेनेटिक्स पढ़ते हैं और आप इन पौधों के बारे में पढ़ते हैं, मसलन पौधों के बारे में आपने पढ़ा, तो जब आप इन पौधों पर तहकीक करते हैं तो एक बात बहुत खुल के सामने आती है और वो क्या है, अगर किसी दरख्त पर 1000 पत्ते लगे हुए हैं, आपकी जो बज़ाहिर नज़र है वो सबको एक जैसा बता रही है, लेकिन जब आलिम उसके ऊपर तहकीक करना शुरू करता है तो उसे इस बात का पता चलता है कि जो बज़ाहिर सब एक जैसे नजर आ रहे हैं 1000 पत्ते, वो 1000 के 1000 कहीं ना कहीं अपनी इनफरादियत रखते हैं। क्यों कहा? इसलिए कि उनके ऊपर जो लकीरें बनी हुई हैं, जो निशान बने हुए हैं, उनका जो कुछ हजम है वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से मुख्तलिफ है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये 1000 के 1000 जो पत्ते हैं वो किसी की तौहीद का पैगाम पहुंचा रहे हैं, यानी किसी की इनफरादियत का पैगाम पहुंचा रहे हैं। तो आलिम जब उसके ऊपर तहकीक कर रहा है तो वो भी खुदा तक पहुंच रहा है। तो जरूरी नहीं है कि एक मजहबी शख्सियत ही आलिम, हर वो चीज जो तुम्हें खुदा से करीब करे वो कोई सा भी इल्म हो सकता है, और इल्म है ही वो जो तुम्हें खुदा से करीब करे। लेकिन कभी भी वो इल्म तुम्हें खुदा से करीब नहीं कर सकता। मैं अब एक जुमला कह रहा हूं लेकिन जो लोग अभी तक खामोश रह गए उनके लिए ये मैं एक गुजारिश कर रहा हूं कि अगर बात नहीं भी कुछ समझ में आए तो फिर भी हाथ उठा दें, क्योंकि इसी फजाइल अली का एक नुक्ता है। देखिए बात यह है कि अगर आप कुछ भी इल्म हासिल कर लें लेकिन दिल में बुग़्ज़े अली हो तो वो इल्म कभी हिदायत नहीं लेता। जरूरी है कि दिल में मोहब्बत अली हो तभी इल्म फायदा पहुंचाता है, वरना इल्म फायदा नहीं पहुंचाता। 6 मिसरे मेरे वालिद मरहूम प्रोफेसर सरदार नकवी साहब के और बड़े खूबसूरत मिसरे, मैं शुक्रगुजार हूं अपने तमाम सुनने वालों का जो तशरीफ लाए हैं। इल्म की मंजिले मेराज है इरफान रसूल, इल्म की मंजिले मेराज है इरफान रसूल, अक्ल का हक से ताल्लुक है बउनवान रसूल, मकतबे मारिफत रब है दबिस्तान रसूल, शान तखलीक का मजहर है जहे शान रसूल, कंज मखफी की तजल्ली का जली आईना, अरे हक का आईना नबी उनका अली आई। एक सलवात पढ़िएगा मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। हक्का आईना नबी, हक्का आईना नबी उनका अली आईना। हजरत अल्लामा नक्कन साहब, अली नक्कन साहब, उनकी किताब में एक बहस पढ़ रहा था जिसमें परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया वत्तकू इलैहि वसीला, अल्लाह की जाने वसीला तलाश करो। अच्छा मेरी आदत है कि मैं जो चीज़ जिसकी किताब से पढ़ता हूँ नाम लेके पढ़ता हूँ, उसकी वजह यह है कि अगर आप बगैर नाम लिए पढ़ें और वहाँ पर सोहेल साहब और अदनान भाई जैसे लोग बैठे हों जिन्होंने हज़ारों मजलिसें सुनी हुई हैं तो ये एक दूसरे से कहते हैं कि फलां साहब की तकरीर पढ़ रहे हैं, तो बेहतर यह है कि भाई किसी आलिम की तकरीर आप बता दें। अच्छा जो किताब है जिसमें उन्होंने बहस कायम की है वसीला, वसीला तलाश करो, और बड़ी खूबसूरत बहस कायम की है। उन्होंने कहा जब परवरदिगार कहता है कि उसकी जानिब वसीला तलाश करो, उन्होंने कहा वसीला वैसा ही होता है, अब ये बात अगर पहुंच गई तो ये पूरा मुकदमा पहुंच गया, कहा वसीला वैसा ही होता है जिसकी जानिब वो वसीला होता है। मतलब क्या कहने का? कहा कि देखिए आपको अगर किसी जगह पहुंचना है
یعنی کسی مکان، مثلا بارگاہ فاطمہ تو زہرہ پہنچتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ ایک جگہ ہے، اس سے قریب ہونا ہے آپ نے، یعنی آپ کو مجلس میں آنا ہے تو آپ کو اس سے قریب آنا ہے نا۔ اچھا یہ جو ساری عبادتیں ہیں، بڑی اہم بات کہنے جا رہا ہوں، ان سب کا مقصد ایک ہے، وہ ہے قربتن اللہ۔ ایک بہت بڑی بات کہنے جا رہا ہوں جس کے اوپر کبھی غور کیجئے، نماز پڑھیے قربتن اللہ، روزہ رکھیں قربتن اللہ، حج کریں قربتن اللہ، زکات دیں قربتن اللہ، جہاد کریں قربتن اللہ، مجلس ہو رہی ہے قربتن اللہ، ماتم ہو رہا ہے قربتن اللہ، آنسو بہائے جا رہے ہیں قربتن اللہ۔ بھائی سر، ہر عبادت جو ہے وہ قربتن اللہ ہے نا، یہ تو نیت کا حصہ ہے۔ میں دو رکعت نماز پڑھتا ہوں واجب، قربتن اللہ، اللہ سے قربت کے لیے۔ اب ایک آپ سے سوال یہ ہے کہ جب آپ اللہ سے قریب ہونے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو آپ اس سے قریب ہو کیسے رہے ہیں؟ سوال یہ ہے، یعنی اس سے قریب ہونے کی میزان کیا ہے، کرائیٹیریا کیا ہے؟ آپ مثلا، اب میں نے کہا بارگاہ فاطمہ تو زہرا آپ کی منزل ہے، یہ ہے ظرف مکان، یہ ظرف مکان ہے۔ تو اب آپ اپنے گھر سے چلے یہاں تک پہنچنے کے لیے، آپ نے گوگل سے پوچھا کتنی دور ہے، اس نے کہا جی 12 کلومیٹر، یہ بھی میں نے جان بوجھ کے 12 کلومیٹر۔ اچھا آپ کو جب 12 کلومیٹر کا راستہ طے کرنا ہے تو پھر آپ نے ایک وسیلہ ڈھونڈا جو ہے سواری، وہ سواری جو ہے وہ بھی ایک جسم ہے جو مادے کی بنی ہوئی ہے، توجہ ہے کچھ ہے نا، آپ نے ایک سواری ڈھونڈی کہ جو ایک مادے کی بنی ہوئی ہے، آپ کو مکان تک جانا ہے جو مادے سے بنا ہوا ہے، یعنی اگر آپ کو مادے تک جانا ہے تو آپ مادے سے ہی جائیں گے نا، یعنی آپ کو جس تک جانا ہے وسیلہ آپ کو ویسے ہی چاہیے۔ تو اب آپ گاڑی میں بیٹھے اور آپ نے سفر شروع کیا، تو جب آپ نے کچھ دیر کا سفر کر لیا تو آپ اس سے قریب ہونے لگے، تو آپ کو اب گوگل بتانے لگا کہ بھائی اب جو آپ کا فاصلہ ہے وہ 11 کلومیٹر رہ گیا، پھر 10 کلومیٹر رہ گیا، پھر 9 کلومیٹر رہ گیا۔ اب کیا ہے، یہ آپ قریب ہو رہے ہیں، 1 کلومیٹر قریب ہو گئے، 2 کلومیٹر قریب ہو گئے۔ میرے پاس سنایا بھائی آپ کتنی دور ہیں، میں نے کہا قریب ہی ہوں۔ کتنی دور ہیں، میں نے کہا بھائی قریب ہی ہوں، اس لیے کہ مجھے منزل کا پتہ ہے اور میں اس وسیلے پر ہوں جو مجھے منزل تک پہنچا دے گا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تک پہنچنے کا یا اس سے قریب ہونے کا ذریعہ وسیلہ کیا ہے، یہ ہے ایک سوال آپ کی خدمت میں۔ ایک گویا کہ اس طویل گفتگو کا ایک نتیجہ پیش کروں، دیکھیے خدا تک پہنچنا اور ہے، خدا کے گھر تک پہنچنا اور ہے۔ آپ خوش رہیں، آپ سلامت رہیں، اگر میری بات پہنچی تو شاید لوگ کچھ اس میں داد دیں۔ سہیل بھائی، احسن بھائی، آپ کا بہت شکریہ، عباس بھائی آپ بہت بہت شکریہ، ڈاکٹر صاحب تشریف فرمائیں۔ ہو سکتا ہے کوئی خدا کے گھر ہزاروں دفعہ پہنچا ہو لیکن خدا تک ایک بھی دفعہ نہ پہنچا ہو۔ اس لیے کہ خدا کے گھر پہنچنا اور ہے، خدا تک پہنچنا۔ لوگ خدا کے گھر تک تو پہنچتے ہیں لیکن خدا تک نہیں پہنچتے۔ اور اچھا جملہ ڈاکٹر علی شریعتی صاحب کا آپ کے حوالے کروں، کہنے لگے میں کیا کروں ان لوگوں کا جو خدا کے گھر سے واپس آتے ہیں تو سوٹ کیس تو بھرا ہوا ہوتا ہے، خود خالی واپس آ جاتا۔ اس پر بھی صلوات نہیں پڑھی جائے گی کہ اللہ مسیح علی محمد محمد، اسے بہتر ہو سکتی ہے صلوات محمد علی محمد اللہ۔ تو بھائی خدا کے گھر تک پہنچنے کے لیے تمہارے پاس سواریاں ہیں، ایئرپورٹ سے آپ چلے جناب اور آپ جہاز میں بیٹھے اور آپ وہاں اتر گئے اور آپ خدا کے گھر پہنچ گئے۔ اس میں بھی لوگ اللہ کے ساتھ بھی عجب عجب قسم کے مذاق کرتے ہیں، میں آپ سے عرض کرتا ہوں، یعنی لوگوں کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ
कि भाई क़ुर्बत खुदावंदी है क्या, उसने इबादतों के कुछ तरीके बताए हैं। अच्छा, ये तरीके मंजिल नहीं हैं, ये जहन में रहे। प्रोफेसर करार हुसैन साहब अल्लाह मकामहू ये जुमला कहते थे, ये सारे तरीके मताए मंजिल हैं, मंजिल नहीं है, यानी ज्यादे राह हैं, मंजिल नहीं है। और अगर कोई इसको मंजिल ही समझ ले तो फिर उसका सफर रुक जाता है, जिसका सफर रुक गया वो खत्म हो गया। इसलिए कि सफर की तो इंतहाई मंजिल कोई है ही नहीं, सफर की इंतहाई मंजिल कोई है ही नहीं। तो भाई ये सारी चीजें जो बताई गई हैं, ये तुम्हारे लिए एक ज्यादे राह हैं। एक साहब, अब बात छिड़ गई है तो मैं आपसे अर्ज करता हूं, अल्लाह ने कहा कि तुम खुदा के घर जाओ और वहां पे जाके इन इन तरीकों से हज को और उमरे को अदा करो। बात छिड़ गई है तो बस मैं अर्ज कर रहा हूं, लोग कैसे कैसे काम करते हैं अल्लाह के साथ में। उमरे पे जा रहे हैं, हमारा मुल्क माशाल्लाह दुनिया में उमरा करने वालों में जो अव्वल दोम दर्जे पे लोग आते, फर्स्ट सेकंड पोजीशन वो वाले लोग हैं। हम पाकिस्तान सबसे ज्यादा लोग उमरे पे जाते हैं। और फिर मेरा जुमला अगर बर्दाश्त कर सके तो कर लीजिए, सबसे ज्यादा उमरा करने वाला जो मुल्क है, वहां पे आप अगर एक शेर खालिस दूध लेने निकल पड़े तो वो नहीं मिलता, ढूंढते रहिए। हाजी तो बहुत मिलेंगे, खालिस दवा नहीं मिलेगी, दूध नहीं मिलेगा। और ये वो मसाइल हैं कि जो उमूमी सबके लिए हैं, मैं तो वो बातें करने का आदी हूँ जो सब तक पहुँचे। तो एक साहब कहने लगे, जी उम्रे पे जा रहे हैं, जी बड़ी मुबारकबाद की बात है, उम्रे पे जा रहे हैं। दो दिन पहले मिले तो सारे बाल मुंडवा चुके, गंजे होके आप बैठे। मैंने कहा भाई क्या उम्रा करके आ गए क्या? कहने लगे नहीं। मैंने कहा तो फिर ये बाल क्यों मुंडवा लिए सारे? कहने लगे वहां पे जो गंजा करने की फीस है वो 35 रियाल है, तो वो हमने पहले ही बाल मुंडवा लिए, यहाँ पे 35 रियाल बचा लिए। आप खुदा के साथ मजाक कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? उम्रे पे जा रहे हैं, इतनी आप रकम खर्च कर रहे हैं और बाल आपने यहां पहले से मुंडवा लिए कि वहां के 35 रियाल बच जाए। कमाल उम्रा हो गया भाई, कमाल उम्रा हो गया। यानी उनकी नजर में बस वो तमाम चीजें अंजाम दे देना जो अल्लाह ने आपको बताई है वो कर लीजिए और आपका उम्रा हो गया या आपका हज हो गया। अरे भाई ये तमाम चीजें तो सब अलामत है ना। आप सफा और मरवा की पहाड़ियों के गिर्द दौड़ लगा रहे हैं, इससे क्या हासिल? एक पत्थर की इमारत है, उसके गिर्द चक्कर लगा रहे हैं, उससे क्या हासिल? एक पिलर बना हुआ है, बल्कि 3 पिलर बने हुए हैं, उस पर आप कंकर मार रहे हैं, उससे क्या हासिल है? और वो हर साल हज से पहले उसको रंग भी किया जाता है, रंगो रोगन किया जाता है कि इनको पत्थर खाने। इस्लाम ने आके शैतानों को भी इम्पोर्टेंट कर दिया ना, तो अब वो सारे के सारे जो है उनकी मरम्मत की जाती है कि इनको अभी मार खानी है। और मुसलमान बड़े नाराज होते हैं उनसे और बहुत जोर जोर से कंकर मारते हैं उनको। तो मिर्जा अतर साहब कहते थे ये भी अजब बात है कि भाई इस पिलर को जाओ और कंकर मारो, यहाँ पे कोई शैतान बैठा है? बात तो वही हो गई कि सांप तो निकल गया, लकीर को पीटे जाओ, यहाँ कोई शैतान बैठा है क्या? समझ में नहीं आ रही बात। लेकिन बात समझोगे जब, कि जब अल्लाह ने कहा कि भाई ये तुमने जो कंकर मारे हैं इसके फौरन बाद कुर्बानी भी दो। कुर्बानी वो जो जानवर ज़बह किया जाए। अच्छा, तो ये इसके बाद क्यों है? कहा ये इसके बाद इसलिए है, ये कुर्बानी इसके बाद इसलिए है ताकि तुम जब ये कंकर मारो तो अपने नफ्स के सारे शैतानों को गिरा दो, और जब तुम्हारे नफ्स के सारे शैतान गिर जाएंगे तो फिर तुम्हारा लहू इतना पाक होगा कि अल्लाह की राह में कुर्बानी देने के अहल हो जाओगे। याद रखो, अल्लाह को अपनी राह में कोई ऐसा लहू नहीं चाहिए जिसमें किसी भी तरह की गुनाह की आमेजिश हो। अल्लाह ने रमी पहले रखकर कुर्बानी को बाद में इसलिए रखा ताकि पहले अपने नफ्स के बुतों को गिरा के नफ्स को पाक तो करो,
پھر خدا کی راہ میں قربانی دینا. اللہ چاہتا یہ ہے کہ راہ خدا میں جو قربانی دی جائے وہ تمام لوگ پاک اور پاکیزہ ہوں. ایک بہت خوبصورت نتیجہ آپ کے سامنے اس کے حوالے سے کر رہا ہوں. اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی راہ میں جو قربانی دی جائے وہ لہو سارا پاک اور پاکیزہ ہو. اگر خدا کی خواہش کہیں حتمن اور کاملن پوری ہوئی ہے تو وہ بس ایک ہی مقام ہے جہاں کسی نے چراغ گل کر کے یہ کہا جس کو جانا ہے وہ چلا گیا. مجھے نہیں پتا کہ اس پر بھی جو لوگ صرف سر ہلا رہے ہوں گے, نہ انہیں علمی بات پہ ایک داد دینی ہے نہ انہیں کسی اور نقطے پہ داد دینی ہے میرے مولا کے نام پہ, وہ پتہ نہیں کیوں آئے ہوئے ہیں مجلس میں بیٹھے ہوئے. دیکھیے میرے مولا نے کہا میں چراغ گل کر رہا ہوں جس کو جانا ہے وہ چلا جائے. اب دل میں سے ساری تمنائیں جا چکی, حکومت نہیں ملنے والی, دولت نہیں ملنے والی, طاقت نہیں ملنے والی, اقتدار نہیں ملنے والا, جان جائے گی رکو گے کہاں, ہاں رکیں گے. کہا چراغ گل کر رہا ہوں اور یہ وعدہ کر رہا ہوں کہ اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک تم میں سے ہر ایک کا ہاتھ پکڑ کے نہ لے جاؤں. اب چلے جاؤ. حسین نے یہ ثابت کیا تو نے وہ مانگے تھے جن کے دل میں دنیا کی تمنا نہ ہو, میں تجھے وہ دے رہا ہوں جن کے دل میں جنت کی تمنا بھی نہیں ہو. اتنا پاک اور پاکیزہ لہو تیری بارگاہ میں. تو نے وہ مانگے تھے جن کے دل میں دنیا کی چاہ نہ ہو, میں تجھے وہ دے رہا ہوں جن کے دل میں اب جنت کی طلب بھی باقی نہیں ہے. اتنے پاک اتنے پاکیزہ, یہ بھی کمال صرف حسین کا ہے. نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری علی علی. بس عزیزان محترم, گفتگو اپنی منزلوں سے قریب ہو گئی. دو تین شعر سنا دیتا ہوں, اگرچہ کہ میرے سننے والے جو سن رہے ہیں وہ غور سے تو سن رہے ہیں لیکن بول تھوڑا کم رہے, اگر سارے بولیں گے تو شعر سنانے کا مزہ بھی آتا ہے. حسین آپ کے ساتھ ہی کمال کے نکلے. آپ زیارت وارثہ پڑھتے ہیں نا, تو زیارت وارثہ میں اصحاب امام حسین پر بھی آپ کو سلام بھیجنا ہے. میں نے اس لیے خاص کر تذکرہ کیا ہے. کہے پروردگار تو نے وہ مانگے تھے جن کے دل میں دنیا کی طلب نہ ہو, میں نے تجھے وہ دیے کہ جن کے دل میں جنت کی طلب بھی نہیں ہے. کمال ہو گیا. پہلا یہ نقطہ ہے جو اس وجہ سے پہلی دفعہ دیا ہے میں نے. کہا سنو, حسین کے ساتھ ہی کمال کے نکلے, وفا کی راہ میں سب ایک خیال کے نکلے. ذرا ہم آواز ہو جائیے, تھوڑا سا ساتھ بولیے تو تھوڑا سا اچھا لگے گا پڑھنے میں. کہا حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے, وفا کی راہ میں سب ایک خیال کے نکلے. حسین موت کو حیرت میں ڈال کر نکلے, بھنور سے دین کی کشتی نکال کر نکلے. اسی زمین کی قیمت لگا رہے ہیں حسین, جہاں سے سارے نبی دل سنبھال کر نکلے. اسی زمین کی قیمت لگا رہے ہیں حسین, جہاں سے سارے نبی دل سنبھال کر نکلے. اور پڑھی جو ولیوں کی تاریخ ہے ابو طالب, مرید سب تیرے اہل و عیال کے نکلے. عجیب مزاج کے قیدی تھے قید خانے سے, یزیدیت کا جنازہ نکال کر نکلے. یزیدیت کا جنازہ نکال کر نکلے. زندہ باد, زندہ آباد, مردہ آباد, مردہ آباد, مرے شبیر تیرے پیر پہ لانا. بے شمار حیدری یا علی یا علی یا علی, شکر گزار. غم حسین دبا ہے نہ دب سکے گا کبھی. واہ. غم حسین دبا ہے نہ دب سکے گا کبھی, علی کی بیٹی نے اس طرح سے ابھارا ہے. واہ. اب قلم فروش تھے موجود, توجہ ان میں سے, قلم فروش تھے موجود باوجود اس کے, قلم فروش تھے موجود باوجود اس کے, کوئی یہ لکھ نہ سکا کہ حسین ہار. واہ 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 واہ, اللہم صل علی محمد.
कलम फरोश से मौजूद बावजूद इसके कोई ये लिख न सका हुसैन हारा है। क्या कहने जनाब, सुभान अल्लाह, खुदा आपको सलामत रखे। का सुनो, अजीब मिजाज के कैदी थे कैद खाने से, यजीदियत का जनाजा निकाल कर मेरे बुजुर्ग ने एक शेर पढ़ दिया और बिल यकीन एक मौजू है पूरा, ये इसके ऊपर बात हो सकती है, लेकिन बस मैं अपनी बात को मुख्तसर कर रहा हूँ और पैगाम आपके हवाले करना है। लोग इतनी बात नहीं समझते, मैं हज पर, ये एक जुमला रख के तमाम इबादतों के हवाले से बात करना चाहता हूँ कि भाई आप जा रहे हैं, आपने बाल पहले मुंडवा लिए, हासिल वसूल क्या है? डॉक्टर शरीयती साहब ने लिखा, दुआ किया करो हज के हवाले से, दुआ किया करो तुम्हारा हज हज मानी हो, हज मनासिक ना हो। मनासिक तुमने सारे अदा किए, हासिल तुम्हें कुछ नहीं हुआ। तो अब यही दुआ हर इबादत के लिए किया करो, नमाज बा मारिफत हो, सिर्फ वर्जिश ना हो। रोजा खुदा से करीब करे, सिर्फ भूख प्यास ना रह जाए। जिहाद खुदा से कुर्बत के लिए हो, माले गनीमत के लिए ना हो। बहुत सारे लोग वो हैं कि जो बहस माले गनीमत के लिए जिहाद करते हैं, तो कहा कुर्बत खुदाबंदी के लिए, कुर्बत खुदाबंदी के लिए हो, और उससे कुर्बत का वसीला क्या है? बस दामन वक्त में गुंजाइश नहीं रही, इसलिए आपके सामने नतीजा पेश करूं, और नतीजा भी नबी की जबानी, और नबी की जबान से वो जुमला के जिसे सही मुस्लिमों ने सही मुस्लिम में लिखा है, और वो जुमला ये है। मेरा जुमला मुश्तक ही किसी और के नाम से पहुंचा तो मैं हंस रहा था, ये मेरा जुमला है। जो बहुत सालों पहले मैंने किसी मजलिस में कहा था, अगर लोग सही मुस्लिम को सही तरह पढ़ लेते तो सही मुस्लिम हो जाता। अब चूंकि किसी और खतीब के नाम से चल गया, तो आज मैंने जुमला बदल दिया है और रिकॉर्ड भी हो गया है। सही मुस्लिमों ने सही मुस्लिम में लिखा है, और वो जुमला क्या है? अल्लाह से कुर्बत का वसीला क्या है? बहुत खूबसूरत बहस और खूबसूरत नतीजा आपके हवाले। अहब्बा लिल्ला मन अहब्बा हुसैना, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है जो हुसैन से मोहब्बत करता है। आप हुसैन से मोहब्बत करते जाएं, अल्लाह आपसे मोहब्बत करेगा। जितना आप हुसैन से मोहब्बत करेंगे, आप खुदावंदे ताला की कुर्बत हासिल करते चलेंगे। जितना आप हुसैन से मोहब्बत करेंगे, उतना आप खुदा से करीब होते चले जाएंगे। बस अजीजाने गिरामी कादर, हो गई तकरीर और हो गया जिक्र। सलाम हो उस आगोश पर के जिसमें हुसैन ने परवरिश पाई है। बिल यकीन, बिल यकीन, अगर किसी के घर की तहजीब देखनी हो तो उसके घर के बच्चों से देखी जाती है, और अगर बच्चे आला हों तो दुआ माँ को दी जाती है, क्योंकि तरबियत असल में माँ करती है। कमाल है जाते हसन हुसैन की आला तरीन शख्सियात, ये असल में मिसाली नमूना है परवरिश जनाब सैयदा फातिमा का। जितने फजाइल इन ज़वात मुकद्दसा के पढ़े जाएंगे, वो सारे फजाइल असल में जनाब सैयदा के, वो ज़ात ग्रामी के, जिसके लिए खुद इमाम ये कहें कि हम वो हैं जो कायनात पर हुज्जत हैं, और हम पर हुज्जत हमारी दादी फातिमा ज़हरा है। अल्लाहुम्मा मेरे वालिद का एक शेर और उसके बाद एक कता फजाइल की हद में, और उसके बाद मसाइब के कुछ जुमले। बाबा ने कहा कि मेहरबान किस पे हुई रहमत यजदा ऐसी, मेहरबान किस पे हुई रहमत यजदा ऐसी, न बेटे ऐसे किसी के न कोई माँ ऐसी। मजा है खुदा की कसम, और चार में से और बहुत अच्छे सुनने वाले मेरे सामने बैठे हैं, और बहुत अब माहौल हो गया तो आप लोग बहुत अच्छा सुनना, अच्छा लग रहा है। अकीदत पै करे अल्फाज में जब जगमगाती है, अकीदत पै करे अल्फाज में जब जगमगाती है, मुझे लफ्जों से अपने नखते फिरदौस आती है, मुझे लफ्जों से अपने नखते फिरदौस आती है। जनाबे सैयदा के लाल हैं जन्नत के शहजादे,
यही वो बात है जन्नत को जो जन्नत बनाती है, यही वो बात है जन्नत को जो जन्नत बनाती है। एक बुलंद सलावात पढ़िए शहजादी के साथ। यही वो बात है, यही वो बात है जन्नत को जो जन्नत बनाती है। ज़ात अली अल मुर्तज़ा वो है जिस पर परवरदिगार ने कहा कि हमने नेमतों को तमाम कर दिया, यानी जहाँ नेमतें तमाम हो उसे अली कहते हैं, और अली जिसको अपने लिए नेमत कहे उसे फातिमा कहते हैं। कायनात दुनिया में अली से मदद मांगती है या अली मदद कहकर, और अली मुश्किलात में जिससे मदद मांगे उसे फातिमा कहते हैं। मैदान जंग में सरकार तस्बीह फातिमा जहरा पढ़ते रहते हैं। लोग हमसे वज़ाइफ़ पूछते हैं, मुश्किलात हल करने के लिए कोई वजीफा बता दीजिए। बेहतरीन बेहतरीन अमल तस्बीह फातिमा है। ये सिर्फ नमाज की ताकीबात तक महदूद नहीं है, आप इसकी तिलावत मुसलसल जारी रखिए, परवरदगार आपकी मुश्किलात को आसान करेगा, क्योंकि ये मंसूब है जनाब जहरा की जात से। पैगंबर की वो बेटी जिसकी आमद पर पैगंबर ताजीम में अपनी नशीत से बुलंद हो जाते हैं, पैगंबर की वो बेटी के जिसके लिए पैगंबर उसे कहते हैं ये उम्मे अबीहा है, पैगंबर की वो बेटी के जिसके लिए पैगंबर कहते हैं ये मेरा हिस्सा है, पैगंबर की वो बेटी के जिसके लिए पैगंबर कहें कि जिसने इसे खुश किया उसने मुझे खुश किया, और जिसने मुझे खुश किया उसने खुदा को खुश किया, जिसने इसे रुलाया उसने मुझे रुलाया, और जिसने मुझे रुलाया उसने खुदा को रुलाया। पैगंबर की वो बेटी के जिसके दरवाजे पर आकर पैगंबर सलामी दे, अस्सलाम अलैकी या अहले बैत नबुव्वा, अस्सलाम अलैकी या मादन रिसाला, अस्सलाम अलैकी या फातिमत ज़हरा। हर नमाज से पहले पैगंबर का ये अमल, जुमला मेरा बहुत कीमती है याद रखिएगा, ये महज बाप की बेटी से मोहब्बत नहीं है। मेरा वो नबी के जो बगैर वही के जबान ना हिलाए, अगर दिन में हर मर्तबा नमाज से पहले आकर बारगाह जनाब सैयदा में सलाम करे तो ये हुक्म इलाही है। मैं ये जुमला कहने में हक बजाने वो हूँ कि ऐसा महसूस होता है कि दरे फातिमा जहरा पर सलामी रसूल की नमाज का हिस्सा है। रसूल की नमाज का आगाज होता है अस्सलामु अलैकी या फातिमत ज़हरा। जब दरे फातिमा जहरा पर सलामी देते हैं तो नमाज का आगाज होता है, बस हो गई तकरीर। जिस दरवाजे पर रसूल सलामी दें उसी दरवाजे पर आग लगाई जाए, क्या ये तस्वुर किया जा सकता है? खुदा की कसम, अगर कोई गैर मुतासिब लिखने वाला हो, कोई ऐसा शख्स हो कि जिसने इस्लाम की तारीख ना पढ़ी हो, तो शायद वो सुन के इसको कबूल करने से इनकार कर दे। क्या ऐसा मुमकिन है कि जिस रसूल का लोग कलमा पढ़ते हों और वो रसूल अपनी ज़िंदगी में बारहा नहीं हज़ारहा मर्तबा अपनी इस बेटी का एहतराम और इकराम और मकाम और मर्तबा बता चुका हो बादे पैगंबर महज तीन दिनों के बाद? उसी नबी का कलमा पढ़ने वाले उसी बेटी के दरवाजे पर, उसी बेटी के दरवाजे पर लकड़ियां लेके जमा हों कि अली को बाहर निकालो वरना हम इस दरवाजे को आग लगा देंगे। अजीजान मोहतरम, लवाहिकीन के लिए एक बहुत तकलीफ देह मौका है आज का, और एक बहुत तकलीफ देह हादसा जिससे उनको गुजरना पड़ा। खुदावंद मुताल इम्तिहान लेता है, आजमाइश में डालता है, ये उसकी ही हिकमतें हैं, वही बेहतर जानता है। हमारे पास सिर्फ एक ही तरीका है, और वो क्या है? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब कोई मुश्किल पड़े तो कहो सब अल्लाह की तरफ से, उसे अल्लाह ही की तरफ जाना है। और दूसरा, हमारे ऊपर ये भी करम है
हमारे बुज़ुर्गों का और हमारे इन आइम्मा की कायम की हुई रिवायतों का कि किसी भी गम के मौके पर याद करो हुसैन इब्ने अली को, किसी भी गम के मौके पर याद करो आले मोहम्मद के गमों को। क्यों? इसलिए कि जब तुम गम की इंतहा पर हो, तुम्हें बहुत तकलीफ हो, तो तुम याद कर लेना कि उन पर तुमसे ज्यादा तकलीफें पड़ी थी, मगर उन्होंने कभी परवरदिगार से कोई शिकवे का लफ्ज नहीं कहा, उन्होंने खुदावंद मुताल से कोई शिकवा नहीं किया, बल्कि वो तो हमेशा यही कहते रहे रिजन बे कज़ा ही व तस्लीमन ले अमरे। उस परवरदिगार की बारगाह में इस हद तक रिजन बे कज़ा व तस्लीमन ले अमरे के जुमले कहे कि परवरदिगार ने कहा ए नफ्स मुतमईन, मैं तुझसे राजी और तू मुझसे राजी। जब तुम्हारे ऊपर बहुत शदीद गम पड़ा हो तो आले मोहम्मद के गमों को याद करके रो लिया करो। ये वो गम है जो तुम्हें खुदा से करीब करता है। बादे पैगंबर सैयदा के दरवाजे पर लोग लकड़ियां जमा कर रहे हैं कि हम दरवाजे को आग लगा देंगे, महज 3 दिन गुजरे हैं। देखिए मसाइब में ये जुमले तो आपने बारहा सुने हैं कि दरवाज़ा गिरा दिया गया। मैं जब भी जनाब सैयदा के मसाइब पढ़ता हूँ तो एक बात ज़रूर पढ़ता हूँ मसाइब में, क्या ये मसाइब कम हैं कि किसी का बाप दुनिया से चला जाए और कोई ताजियत करने ना आए? क्या रोने के लिए, दिल दुखाने के लिए ये बात कम है कि किसी का बाप दुनिया से चला गया हो और किसी ने आकर ताजियत के 2 जुमले भी ना कहे हों? हाँ अज़ादारो, हकीकत यही है, सैयदा के बाबा दुनिया से चले गए लेकिन कोई ताजियत करने के लिए ना आया। मैं दूसरा जुमला आपकी खिदमत में अर्ज करूं जो रोने के लिए बैठे हैं, ताजियत करने के लिए नहीं आए थे ना आते, मगर ताजियाने लेके तो ना आए। तारीख ने तो हमें ये बताया कि ये लोग ताजियाने लेकर आए हैं, ताजियत करने के लिए नहीं आए थे ना आते, मगर ताजियाने लेके तो ना आते। ये लोग ताजियाने लेके क्यों दर सैयदा पर जमा है? लिखा है कि कहने वाले ने कहा मैं इस दरवाजे को आग लगा रहा हूँ। सैयदा दरवाजे के साथ खड़ी हुई हैं और कहती हैं या अबल हसन, या अबल हसन, सब ने आपका साथ छोड़ दिया तो छोड़ दिया, लेकिन रसूल की बेटी आपका साथ नहीं छोड़ेगी, रसूल की बेटी आपका साथ नहीं छोड़ेगी। विलायत अली की पहली मुदाफे दिफा करने वाली जात फातिमा जहरा की है, पहली शहादत देने वाली जात विलायत अली के लिए फातिमा जहरा की है, तहफ्फुज़ इमामत में पहली शहीद जनाब फातिमा जहरा हैं। अज़ीज़ाने गिरामी लिखा यह है कि दरवाजे पर फातिमा जहरा खड़ी हैं और दरवाजे को आग लगाई गई, और अब जो दरवाजे को आग लगी तो दरवाजा जहरा पे गिरा। आपने इतनी दफा सुनी है ये रिवायत कि शायद अब हमें उस तरह से रोना नहीं आता जो हक है रोने का। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, कहा दरवाजा फातिमा जहरा पे गिरा। रिवायत इतनी ही बयान की जाती है, मैंने बहुत ढूंढा है तारीखों में, काश कि मैं ये देख सकूं कि उस वक्त में वो छोटे छोटे बच्चे जो घर में मौजूद थे, जो बहुत कम सन हैं, हसन व हुसैन, हसन व हुसैन, ज़ैनब और उम्मे कुलसूम, फातिमा जहरा के बच्चे हैं, और बच्चों के सामने अगर माँ पर कोई तशद्दुद कर रहा हो तो उन पर क्या गुजर रही होगी। मैंने बहुत ढूंढा तारीख में कि मैं कहीं पढ़ूँ इस हवाले से क्या लिखा है, मुझे नहीं मिला, मगर बस ये मैं जानता हूँ कि बच्चे कहीं सहमे हुए खड़े हैं और वो ये देख रहे हैं कि माँ पर जलता हुआ दरवाज़ा गिर रहा है, माँ पर जलता हुआ दरवाजा गिर रहा है। कहा दरवाजा गिरा और एक बार ये सदा सबने सुनी, बाबा मेरा मोहसिन शहीद हो गया, बाबा मेरा मोहसिन शहीद हो गया, बाबा मेरा मोहसिन शहीद हो गया, शिकम मादर में मोहसिन शहीद हो गया। हाँ अज़ादारो, यहाँ पर बात ख़त्म नहीं हुई। लिखने वालों ने लिखा कि एक बार ये तमाम जालिम लोग उस दरवाजे पर चल के अंदर गए हैं, और अब जो दरवाजे पे चल के अंदर गए हैं उसका नतीजा ये है कि रसूल की बेटी की पसलियां टूट गई हैं, रसूल की बेटी की पसलियां टूट गई हैं, पहलू शिकस्ता हो गया है। यही वजह है कि पसलियां टूट गई हैं, पहलू शिकस्ता हो गया। अजीजाने मोहतरम, कितनी तकलीफ है, कितनी तकलीफ है, वो कोई लफ्जों में बयान नहीं कर सकता। हाँ हाँ, मगर वो साबरा बीबी, वो साबरा बीबी, वो बीबी के जिसके लिए कहा गया, मेरे 5वें इमाम से रिवायत नकल की गई है, मेरे
पांचवें इमाम जब भी कभी जनाबे जहरा के मसाइब को बयान करते हैं तो एक मकाम ऐसा आता है जहां पे इमाम को गश आ जाता है। इमाम फरमाते हैं कि लोग चल के अंदर चले गए और एक बार मेरे दादा अली के गले में रस्सी डाल के जब बाहर लाने लगे तो दादी ने देखा और कमर के पटके में हाथ डाल के चाहा कि वो दादा अली को रोक ले। कहा कि कमर के पटके में हाथ डाल के चाहा कर रोक ले। एक बार एक मलून नेक ताजियाना मारा और ऐसा ताजियाना मारा, यहाँ इमाम की कैफियत हो जाती है, बयान करने वाला कहता है गश आ जाता है। का ऐसा ताजियाना मारा है मेरी दादी के हाथ पर कि मेरी दादी दुनिया से चली गई, ताजियाने का निशान हाथ से लग गया। उसके बाद उस हाथ से तस्बीह नहीं कर पाती हैं, उस हाथ से तस्बीह नहीं कर पाती हैं। मेरे इमाम फरमाते हैं कि दरवाज़ा गिरने के बाद जब कभी तकबीर के लिए हाथ बुलंद करती थी ना मेरी दादी, तो एक हाथ बुलंद होता था, दूसरा हाथ पसलियों के पे रखा रहता था, पसलियों पे रखा रहता था, इसलिए कि पसलियाँ टूट गई हैं। और कहती नहीं कुछ, शिकवा नहीं करती हैं, बताती नहीं हैं। ये वो साबर अबीबी है जो खुदा की बारगाह में बस शुक्राने भेजती रहती है, शुक्राने भेजती रहती है, रोती है ना अपने बाबा को। ताजियत ना करने वाले जो ना आए थे आकर शिकवा करते हैं, या अबुल हसन आप फातिमा से कहें एक वक्त रो लिया करें, या सुबह को रो लें या शाम को रो लें, आपको रोने पर तो कोई पाबंदी नहीं है, आप तो रो सकते हैं, आप तो बाबाज बुलंद रो सकते हैं, खुदा की कसम आप कुछ नसीब है, आप खुश नसीब है कि आपको रोने पर कोई पाबंदी नहीं है। हमारे लिए ये माहौल एक नेमत है और अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया है कि हम बाबाज बुलंद गिरिया कर सकते हैं। उन लोगों की मुश्किल का अंदाजा लगाओ जिन्हें रोने की इजाजत नहीं है। या अबुल हसन सैयदा से कहें एक वक्त रो लिया करें, या सुबह को रो लें या शाम को रो लें, हमारे आराम में खलल पड़ता है। तो सैयदा ने कहा अबुल हसन इनसे कह दीजिए कि रसूल की बेटी तुम्हें ज़्यादा दिन तकलीफ नहीं देगी, तुम्हें ज़्यादा दिन जहमत नहीं देगी, कुछ दिन की जहमत है, तुम्हारी जहमतें तमाम हो जाएंगी। हाँ आज़ादारों 75 दिन या 95 दिन जनाब जहरा दुनिया में रही हैं। फिर वो वक्त आया कि जब जनाब सैयदा को मालूम है कि आज मुझे दुनिया से कूच कर जाना है, और अब वो वक्त आ गया है कि जब मैं अपने बाबा से जाके मिल जाऊँगी, तो मौला को बुलाया और कुछ वसीयतें करना शुरू की। कहा या अबुल हसन मेरे बाद मेरे बच्चों का ख्याल रखिएगा, और सुनिए अगर मेरे बाद उनसे कोई गलती हो जाए तो मेरा हक समझ के माफ़ कर दीजिएगा। मेरे बच्चे अभी बहुत छोटे हैं और जिन बच्चों की माँ मर जाए उनका दिल बहुत छोटा हो जाता है, अगर कोई गलती हो जाए तो बिन माँ का समझ के माफ़ कर दीजिएगा। ये वसीयतें हैं जो जनाब जहरा ने की हैं। मेरे मौला अली को वसीयत की। फिर एक बार ज़ैनब को बुलाया, ज़ैनब से कहा ज़ैनब ख्याल रखना अपने भाई हुसैन का, ख्याल रखना अपने भाई हुसैन का, उसे माँ की कमी न महसूस होने देना। और फिर एक बार फिज़ा को बुलाया, कहा फिज़ा हुसैन का ख्याल रखना, तुम्हें मालूम है ना कि वो रात को उठ के पानी मांगता है, कहीं ऐसा ना हो कि हुसैन रात को उठ के पानी मांगे, तुम्हारी नींद से आंख बेदार ना हो और हुसैन प्यासा रह जाए। अगर हुसैन प्यासा रह गया तो जहरा अपनी कब्र में बेचैन रहे। अज़ीज़ाने मोहतरम, जिस हुसैन की प्यास से ज़हरा बेचैन हो जाती है उस हुसैन को प्यासा ज़िबह किया जाएगा। अज़ीज़ाने मोहतरम, जनाब ज़हरा दुनिया से रुखसत हुई, एक बार मेरे मौला ने गुस्ल देना शुरू किया, रावी कहता है एक चीख मार के मेरा मौला रोया है, एक चीख मार के मेरा मौला रोया है। जनाब फिज़ा ने पूछा, कहा मौला आखिर ऐसी क्या बात हो गई कि फातह खैबर इस तरह से रो रहा है, मैंने आपको कभी इस तरह रोते हुए नहीं देखा, आज कौन सी ऐसी आजमाइश आ गई कि जो आप इस तरह से। तो मेरे मौला ने कहा बीबी मैं क्या बताऊं कि मैंने देखा कि ज़हरा की पसलियां टूटी हुई हैं, पहलू शिकस्ता है, मैं बस ये देख के रो रहा हूं कि कैसी साबरा बीबी थी कि इन टूटी हुई पसलियों के साथ खुदा का जिक्र करती रही और मुझसे भी अपनी इस मुश्किल का तस्करा न किया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सलाम हो रसूल की बेटी पर,
सलाम हो रसूल की नवासी ज़ैनब पर, सलाम हो हुसैन की बेटी सकीना पर। दुआ है ऐ पालने वाले इन बीवियों का सदका, इन्होंने जो मसाइब बर्दाश्त किए उनका सदका, मरहुमा के दरजात को बुलंद फरमा, उनकी कब्र पर अपनी रहमतें बरकतें नाजिल फरमा, उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम इनायत फरमा, उनके नेक अमाल को उनकी मगफिरत का वसीला करार दे। तो जवास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का शिफात आले मोहम्मद से बहरामंद फरमा। तो जवास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का हम सबको अली का हकीकी शिया, हुसैन का हकीकी अज़ादार बनने की तौफीक इनायत फरमा। ज़माने के इमाम को हमसे राज़ी और खुशनूद फरमा, अपनी हुज्जत के ज़हूर में ताजील फरमा। एक मरतबा सूरह अलहम्द और तीन मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर इसाल कर दीजिए। मरहूमा मकबूला सैयदा परवीन फातिमा रिज़वी बिन्त सैयद वज़ीर हुसैन रिज़वी और जुमला मरहूमीन मोमिनीन और मोमिनात के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے، مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے سب مل کر ایک بار باآواز بلند صلوات پڑھ دیجئے. محمد اور آل محمد. امیر المومنین ایها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولا ابن مولا السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلطان يا ابو الحسن يا علي ابن موسى ايها الرضا امان الامان من فتن الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا تعالى مخرجك وظهورك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصبا ودليلا